आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है एक नए ब्लॉग में। दोस्तों अभी मैं हूँ ग्रांड रिवियर नोire में और इसको हिंदी में बड़ा काला नदी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ भी काला नहीं है। तो चलिए आज हम ग्रांड रिवियर नोire के कुछ जगहों को देखते हैं। अभी मैं हूँ ग्रांड रिवियर नोire के चर्च के पास। एक बड़ा ही सुंदर चर्च है यहाँ पे। तो आज की शुरुआत हम ग्रांड रिवियर नोire के चर्च के पास से शुरू करेंगे। काफ़ी बड़े बड़े मोटे पेड़ हैं यहाँ पे।
अभी मैं हूँ ग्रैंड रिवियर नोire के छोटे से समुद्र तट पे, जो बिल्कुल शांत और सुंदर समुद्र तट है, जिस पे छोटी बड़ी सभी तरह की नाव हैं और दूर दूर कई सारे पर्वत दिखाई दे रहे हैं, जो गोर्जियस नेशनल पार्क का पर्वत है, और लेमूर पर्वत भी मेरे पीछे दिखाई दे रहा है। दोस्तों, ग्रैंड रिवियर शॉपिंग मॉल से थोड़ी दूर आने पे एक छोटा सा समुद्र तट है, जहाँ पे कई तरह की नाव है और बिल्कुल शांत और सुंदर समुद्र तट। तो चलिए ये समुद्र देखते हैं।
दोस्तों अभी मैं बैठा हूँ ब्लैक रिवर नदी के पास। यहाँ पे एक बड़ा सा इमली का पेड़ है और उस पर काफ़ी फल लगा हुआ है। और यहीं से एक बुजुर्ग जा रहे थे। मैंने उनसे पूछा ग्रांड रिवियर नाम कैसे पड़ा, क्या कोई ब्लैक रिवर में काली नदी है? तो उन्होंने कहा नो, ऐसा कुछ नहीं है। तो उन्होंने कहा जैसे ही दिन ढलता है तो उस नदी के पास बिल्कुल अंधेरा सा हो जाता है, बिल्कुल काला हो जाता है, तो इसीलिए इस नदी का नाम है ब्लैक रिवर। चलिए ब्लैक रिवर के कुछ और जगहों को देखते हैं।